एक ऐसा पक्षी जो कंकर और पत्थर खाता है, ये है शुतुरमुर्ग। धरती का सबसे बड़ा पक्षी, ये उड़ नहीं सकता, लेकिन इसकी ताकत और रफ्तार इसे खतरनाक बना देती है। शुतुरमुर्ग की ऊंचाई लगभग 9 फीट तक और वजन 150 किलो तक हो सकता है। लेकिन इतनी भारी काया के बावजूद ये धरती पर सबसे तेज दौड़ने वाला पक्षी है। ये एक झटके में 70 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ लेता है। इसके एक अंडे का वजन 1.5 किलो तक होता है। लेकिन शुतुरमुर्ग की असली ताकत उसके पैर है। इसके पैर में इतनी ताकत होती है कि शेर की हड्डियां भी टूट जाएं। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब